दोस्तों ट्विटर बर्ड 2006 में लॉन्च हुआ था। आम आदमी से लेकर बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ का यूज़ करते हैं। आप जैसे ही ट्विटर ओपन करते हैं तो आपके सबसे पहले एक नीले रंग की छोटी सी चिड़िया दिखाई देती है। क्या आपको पता है ट्विटर लोगो में लगे इस चिड़िया का नाम क्या है? बताते हैं। इस चिड़िया का नाम लैरी टी बर्ड है। दरअसल ट्विटर की इस चिड़िया का नाम फेमस बास्केटबॉल खिलाड़ी लैरी बर्ड के नाम पे रखा गया है। ट्विटर के सह संस्थापक बीज स्टोन लैरी बर्ड के बहुत बड़े प्रशंसक थे। ऐसे में लैरी बर्ड के नाम पर ही ट्विटर की इस चिड़िया का नाम रखा गया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर